आज हम लेके जाने वाले हमारी नई ट्रॉली में ये सारा सामान अंदर, क्योंकि इनकी सबसे पहले करनी है हमें सर्विसिंग, क्योंकि काफ़ी दिनों से यहाँ पड़े हैं, मिट्टी लग रही है। तो हमारी ट्रॉली वगैरह सबकी सर्विस करने वाले हैं, तो लेके चलते हैं वर्कशॉप पे। चलो फिर डालते हैं इन सबको ट्रॉली के अंदर। हमारी ट्रॉली काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, ट्रैक्टर को काफ़ी ज़्यादा जोर आ रहा है ले जाने में, तो ज़्यादा नहीं आ रहा। ट्रैक्टर को घूमने में ही दिक्कत हो रही है, सबसे ज़्यादा अब घूम चुका है ट्रैक्टर। चलो फिर निकल गया आखिरकार। चलो फिर हमारी ट्रॉली हो चुकी है पूरी तरीके से लोड। अब लेके चलते हैं। ट्रैक्टर को काफ़ी ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है निकलने के लिए।